अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। ए टू जेड कार सिस्टम में खुशामदीद। इस वीडियो में मैं आपके साथ बात करूंगा क्रैंक शॉट पोजीशन सेंसर के बारे में। अगर क्रैंक शॉट पोजीशन सेंसर ख़राब हो गया या अपना प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा तो आपको गाड़ी के अंदर कौन कौन से मसाइल देखने को मिलेंगे। आज मैं आपके साथ इसकी 5 वजूहात यानी 5 बैड सिम्टम्स शेयर करूँगा। वीडियो को गौर से देखें और लास्ट तक वॉच करें ताकि आपको वीडियो देख के फ़ायदा हासिल हो। सबसे पहले हम बात करते हैं कि क्रैंक शॉट पोजीशन सेंसर का काम क्या है। क्रैंक शॉट पोजीशन सेंसर का काम ये है कि ये पिस्टन की पोजीशन कंप्यूटर को बताता है अपने सिग्नल के ज़रिए कि पिस्टन किस पोजीशन पे है, पिस्टन बीडीसी पे है या टीडीसी पे है, किस पोजीशन पे है। ये अपने सिग्नल के ज़रिए कंप्यूटर को बताता है। फिर कंप्यूटर क्या करता है, उस हिसाब से गाड़ी की कॉइल्स में करंट एडजस्ट करता है। अब हम इसकी बैड सिम्टम्स की तरफ आते हैं। नंबर 1, अगर क्रैंक शॉट पोजीशन सेंसर अपना बिल्कुल काम छोड़ गया है, किसी भी वजह से क्रैंक शॉट पोजीशन सेंसर काम छोड़ गया है, वायरिंग डैमेज होने की वजह से या क्रैंक शॉट पोजीशन सेंसर खुद ख़राब हो गया, तो आपकी गाड़ी बिल्कुल स्टार्ट नहीं होगी। जब आप गाड़ी में बैठ के सल्फ लगाएंगे आपका इंजन तो क्रैंक करेगा लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। गाड़ी स्टार्ट क्यों नहीं होगी? जब क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर पिस्टन की पोजीशन कंप्यूटर को नहीं बताएगा तो फिर कंप्यूटर क्या करेगा, गाड़ी को स्टार्ट होने नहीं देगा और इग्निशन कॉइल में करंट नहीं देगा। नंबर 2, आपकी गाड़ी लंबा सलफ लेगी। अगर क्रैंक शाफ्ट पोजीशन सेंसर काम कर रहा है लेकिन प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा, आपकी गाड़ी फिर क्या करेगी, लंबा सलफ लेगी। नंबर 3, अगर क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा तो गाड़ी मिसिंग करेगी, गाड़ी का इंजन मिसफायर करेगा, कोई एक सिलेंडर काम नहीं करेगा या 2 सिलेंडर काम नहीं करेंगे। उसकी वजह ये है कि जब आप इंजन स्टार्ट करेंगे तो क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर तो अपना प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा, तो इससे क्या होगा कि वो कम काम करेगा। तो इस कंप्यूटर क्या करेगा, किसी एक सिलेंडर पे अगर उस वजह से किसी एक सिलेंडर पे करंट नहीं जाएगा तो गाड़ी मिसिंग करेगी। नंबर 4, गाड़ी फ्यूल ज़्यादा खाएगी। क्योंकि क्रैंकशाफ्ट पोजीशन सेंसर प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहा तो ईसीएम ने किसी तरीके से इंजन को स्टेबल रखना है, तो फिर ईसीएम ज़्यादा पेट्रोल यानी ज़्यादा फ्यूल इंजन को प्रोवाइड करेगा। नंबर 5, जब आप गाड़ी में बैठेंगे तो आपकी एक्सीलेटर पैडल में आपको फ़र्क महसूस होगा, प्रॉपर तरीके से एक्सीलेटर पैडल काम नहीं करेगा। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।